वेद सरा मुनि आए तब सबहि कहा समुझाए। पार्वती महिमा सुनत रहे प्रबोध ही पाए। सियापत रामचंद्र की जय। जय श्री राम। तब वेद सरा मुनि ने आकर सबको समझा कर कहा। पार्वती जी की महिमा सुनकर सबको समाधान हो गया। उर्धरि उमा प्राण पति रचना जाय विपिन लागी। तप करना अति सुकुमार न तनु तप जोगु। पति पद सुमरित जय सब भोगु। नित नव चरण उपज अनुरागा। बिसरी देह तपहि मनु लागा। संबत सहस मूल फल खाए। साग खाए सत बरस गवाए। प्राणपति शिवजी के चरणों को हृदय में धारण करके पार्वती जी वन में जाकर तप करने लगी। पार्वती जी का अत्यंत सुकुमार शरीर तप के योग्य नहीं था, तो भी पति के चरणों का स्मरण करके उन्होंने सब भोगों को तज दिया। स्वामी के चरणों में नित्य नया अनुराग उत्पन्न होने लगा और तप में ऐसा मन लगा कि शरीर की सारी सुध बिसर गई। 1000 वर्ष तक उन्होंने मूल और फल खाए, फिर 100 वर्ष साग खाकर बिताए। कछ दिन भोजन बारे बतासा किए। कठिन कछ दिन उपवासा। बेल पाति मही परई सुखाई। तिनि सहस संबत सोई खाई। पुण्य पर हरे सुखाने उपरना। उमहि नाम तब भयउ अपरना। देख उमहि तब खीन शरीरा। ब्रह्म गिरा भय गगन गभीरा। कुछ दिन जल और वायु का भोजन किया और फिर कुछ दिन कठोर उपवास किए। जो बेलपत्र सूख कर पृथ्वी पर गिरते थे, 3000 वर्ष तक उन्हीं को खाया। फिर सूखे पर्ण पत्ते भी छोड़ दिए, तभी पार्वती का नाम अपर्णा हुआ। तब से उमा का शरीर क्षीण देखकर आकाश से गंभीर ब्रह्मवाणी हुई। भयउ मनोरथ सुफल तब सुन गिरिराज कुमार। परहरु दुसह कलेश सब। अब मिले हैं त्रिपुरार। सियापत रामचंद्र की जय। हे पर्वतराज की कुमारी, सुनो, तेरा मनोरथ सफल हुआ। तू अब सारे असहाय कलेशों को, कठिन तप को त्याग दे। अब तुझे शिव जी मिलेंगे। अस्य तप काहु न कीन भवानी। भय अनेक धीर मुनि ज्ञानी। अब उर धरऊ ब्रह्म बरवानी। सत्य सदा संतत सुच जानी। आवे पिता बुलावन जबहि। हट पर हरि घर जायऊ तबहि। मिलहि तुमहि जब सप्त ऋषि सा। जानेऊ तब प्रमाण बागीसा। सुनत गिरा विध गगन बखानी। पुलक गात गिरिजा हर्षानी। उमा चरित सुंदर मैं गावा। सुनऊ शंभु कर चरित सुहावा। जब ते सती जाए तनु त्यागा। तब ते शिव बन भयो विरागा। जपहि सदा रघुनायक नामा। जह तह सुनहि राम गुण ग्रामा। हे भवानी, धीर मुनि और ज्ञानी बहुत हुए, पर ऐसा कठोर तप किसी ने नहीं किया। अब तू इस श्रेष्ठ ब्रह्मा की वाणी को सदा सत्य और निरंतर पवित्र जानकर अपने हृदय में धारण कर। जब तेरे पिता बुलाने को आवे, तब हठ छोड़कर घर चली जाना, और जब तुम्हें सप्त ऋषि मिले, तब इस वाणी को ठीक समझना। इस प्रकार आकाश से की हुई ब्रह्मा की वाणी को सुनते ही पार्वती जी प्रसन्न हो गईं और हर्ष के मारे उनका शरीर पुलकित हो गया। याज्ञवल्क्य जी भरद्वाज जी से बोले कि मैंने पार्वती का सुंदर चरित्र सुनाया, अब शिव जी का सुहावना चरित्र सुनो। जब से सती ने जाकर शरीर त्याग किया, तब से श्री शिव जी मन में वैराग्य हो गया। वे सदा श्री रघुनाथ जी का नाम जपने लगे और जहां तहां श्री रामचंद्र जी के गुणों की कथाएं सुनने लगे। चिदानंद सुख धाम शिव विगत मोह मद काम। विचरही मही धरे हृदय हर। सकल लोक अभिराम। सियापत रामचंद्र की जय।
चिदानंद सुख के धाम, मोह मद और काम से रहित शिव जी संपूर्ण लोकों को आनंद देने वाले भगवान श्री हरि को हृदय में धारण कर पृथ्वी पर विचरने लगे। कतहु मुनि न उपदेश ही ज्ञाना, कतहु राम गुण करई बखाना। यद्यपि अकाम तथापि भगवाना, भगत विरह दुख दुखत सुजाना। एहि विधि गयो काल बहुबीति, नितने होय राम पद प्रीति। नेम प्रेम शंकर कर देखा, अविचल हृदय भगत के रेखा। प्रगटे राम कृतज्ञ कृपाला, रूप शील निधि तेज विशाला। बहु प्रकार शंकर ही सराहा, तुम बिन असिव्रत को निर्वाहा। बहुविधि राम शिवई समुझावा, पार्वती कर जन्म सुनावा। अति पुनीत गिरजा के वर्णी, विस्तर सहित कृपा निध वर्णी। वे कहीं मुनियों को ज्ञान का उपदेश करते हैं, कहीं पार्वती, कहीं श्री रामचंद्र जी के गुणों का वर्णन करते थे। यद्यपि सुजान शिव जी निष्काम हैं, तो भी वे भगवान अपने भक्त सती के वियोग के दुख से दुखी हैं। इस प्रकार बहुत समय बीत गया। श्री रामचंद्र जी के चरणों में नित्य नई प्रीति हो रही है। शिव जी के कठोर नियम, अनन्य प्रेम और उनके हृदय में भक्ति की अटल टेक को जब श्री रामचंद्र जी ने देखा, तब कृतज्ञ कृपालु रूप और शील के भंडार महान तेजपुंज भगवान श्री रामचंद्र जी प्रकट हुए। उन्होंने बहुत तरह से शिव जी की सराहना की और कहा कि आपके बिना ऐसा व्रत कौन निभा सकता है। श्री रामचंद्र जी ने बहुत प्रकार से शिव जी को समझाया और पार्वती जी का जन्म सुनाया। कृपा निधान श्री रामचंद्र जी ने विस्तार पूर्वक पार्वती जी की अत्यंत पवित्र करनी का वर्णन किया। अब बिनती मम सुनहु शिव, जो मोह पर निज नेहु। जाय विवाहु शैल जहि, यह मोहि मांगे देहु। सियापति रामचंद्र पत जय शरणम, शंकर हरि ओम जय जय सिया राम, जय जय हनुमान। मंगल भवन मंगल हारी, द्रवहु दशरथ अजर बिहारी। दीन दयाल विरद संभारी, हरौ नाथ मम संकट भारी। बोलो सियापति रामचंद्र की जय।